इस कफ सिरप की वजह से 17 बच्चों की जान चली गई। और ये सच में कोई बड़ी मिस्टेक है या कॉन्स्पिरेसी है, चलिए जानते हैं। ये बात है मिड अक्टूबर की, जहां पर मध्य प्रदेश में बच्चों को कोल्ड और कफ के चलते कोल्ड ड्रिप सिरप पिलाया गया, लेकिन सिरप पीने के बाद 17 बच्चों की जान चली गई। और जब इन्वेस्टिगेशन हुआ तो पता चला कि इस सिरप में मैक्सिमम लिमिट से 500 गुना ज्यादा डायएथिलीन ग्लाइकॉल है, जो कि एक टॉक्सिक केमिकल होता है। और ये सब के पीछे का रीजन ये मिला कि जो मैन्युफैक्चरर स्ट्रेसन फार्मा है, उन्होंने इंग्रेडिएंट्स, क्वालिटी और टेस्टिंग में काफी रूल्स वायलेट किए हैं। फिलहाल तो अथॉरिटी ने इस फर्म के सारे ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं और पुलिस ने मैन्सलॉफर का केस भी रजिस्टर कर लिया है। अब सोचने की बात यह है कि ये सिर्फ एक नेग्लिजेंस का केस नहीं है, बल्कि ये ह्यूमन लाइफ और प्रॉफिट के बीच का डेंजरस गेम बन चुका है। सोचो, जिस सिरप से माँ बाप अपने बच्चों को ठीक करने की उम्मीद रखते थे और वही उनकी जान ले रही है। अब इसे कोई डिफॉल्ट मिस्टेक कहना सही होगा या किसी कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा, कमेंट में जरूर बताना।